हेलो एवरीवन, दिस इज़ मुजाहिद एंड वी आर वाचिंग योर ऑन चैनल लर्निंग एंड फन विद मुजाहिद। आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस्म से निकलने वाली मुख्तलिफ आवाज़ों के नाम इंग्लिश में बताऊंगा। आज का हमारा जो फर्स्ट वर्ड है वो है स्नोर्ट। स्नोर्ट बोलते हैं नथनों के ज़रिए ज़ोर ज़ोर से सांस लेना। सेकंड वन मम्बल। मम्बल बोलते हैं खुद से बातें करना या मुंह में बातें करना। नेक्स्ट वन स्लर्प। खाने पीने के दौरान जो आवाज़ें आती हैं उसको इंग्लिश में स्लर्प। अगला वर्ड है स्नोर। स्नोर है सोते वक्त खराटे लेना। नेक्स्ट वन विसल। विसल सीटी बजाना। अगला वर्ड है विस्पर। खुसर फुसर करना, कानों में सरगोशी करना। नेक्स्ट वन गिगल। गिगल का मतलब हंसना। उससे अगला वर्ड है स्क्रीम। स्क्रीम होता है चीखना। नेक्स्ट वर्ड स्नीज। स्नीज बोलते हैं छींकना। नेक्स्ट वन है क्रैकिंग द नकल्स। उंगलियों को चटखाना। स्नैप द फिंगर्स। चुटकी बजाना। बेल्च या बर्प। डकार मारना। फार्टिंग। फार्टिंग होता है पादना या हवा खारिज करना। लुल। लुल बोलते हैं खुल के हंसना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।